हेलो फ्रेंड, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं जिसका नाम है ABC फ़नी। तो इस एप्लीकेशन में सबसे पहले आपको साइन अप करना होगा। तो देख सकते हैं मैंने साइन अप कर लिया हूँ। 19966 रेफरल कोड है मेरा और आपका नाम पासवर्ड सब आपको भर के इसको में रजिस्टर कर लेना है। तो सबसे पहले आपको ये काम करना होगा साइन अप। तो देख सकते हैं उसके बाद फिर मैं आपको लॉगिन करके मैं दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं आपका इस तरह सा इंटरफेस खुल जाएगा। तो सबसे पहले आपको टास्क में जाना है, टुडे टास्क। तो इसमें सबसे पहले आपको ए जिसका मीन्स है एप्पल। तो सबसे पहले आपको उसको क्लिक करना होगा। तो मैं दिखा देता हूँ किस तरह से करना है। तो ए पर क्लिक करिएगा तो आप देख सकते हैं मेरा वर्क टास्क सक्सेसफुली हो गया है। यहाँ पर ही आपका लिखा हुआ है राइट। तो देख सकते हैं तो आप कितने मेरे पास बैलेंस है तो मैं आपको वॉलेट में दिखा देता हूँ किस तरह से मिल रहा है पैसा। तो देख सकते हैं एक टास्क कंप्लीट करने का 1.5 रुपया मुझे मिल गया है। तो इसी तरह से आपको वर्क करना है किस तरह से, तो मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से करना है। तो मैं तो एक क्लिक कर लिया हूँ। तो इसके बाद आप बी पर क्लिक कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। तो आपको क्लिक नहीं करना है और ना ही इंस्टॉलिंग करना है, सिर्फ व्यू इम्प्रेशन करना है। तो आप किस तरह से कर सकते हैं, तो गो पर आप क्लिक करिएगा। उसके बाद आपका किसी ऐड पर क्लिक करना होगा। तो बी देख सकते हैं बी मेरा मिला हुआ है। तो बी पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद देखिए एक ऐड आ जाएगा। तो देख सकते हैं एक ऐड आ गया। उसके बाद आपको क्लोज कर देना होगा। तो देख सकते हैं मेरा सक्सेस हो गया है। तो इसी तरह से आपको व्यू इम्प्रेशन करना होगा। तो मैं दिखा देता हूँ एक और क्लिक कर, जो बी आपका दिया हुआ है स्क्रीन पर जो शो कर रहा है, देख सकते हैं आप बी। तो इसी तरह से आप वर्क करना होगा। देखिए बी फॉर बॉल होता है। तो आप देख सकते हैं तो देखिए चलने लगा। उसके बाद एक ऐड आ गई है। उसके बाद आपको कट कर देना है तो टास्क सक्सेसफुल हो जाएगा। तो इसी तरह से आपको वर्क करना होगा। तो मैं आपको और भी टास्क में दिखा देता हूँ किस तरह से वर्क करना होगा। तो सी में देख सकते हैं आप। तो देख सकते हैं 0 पेंडिंग मेरा इंस्टॉलिंग है, क्लिक भी और व्यू मेरा 17 लिखा हुआ है। तो देख सकते हैं आप। तो ई में भी आपको दिखा देता हूँ किस तरह से। तो देखिए क्लिक का मुझे एक क्लिक करना होगा और इंस्टॉलिंग नहीं है। तो आपको 19 व्यू जो पेंडिंग में मेरा है। तो मैं इसी को मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ किस तरह से होता है। तो गो पर आप क्लिक कर लीजिएगा। देख सकते हैं तो मेरा ई यहाँ पर स्क्रीन पर शो कर रहा है जो एलिफेंट के है नाम से। तो ई देखिए आप इसको पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका एक ऐड आ जाएगा। उसके बाद आपको कट कर देना है। तो आपका व्यू सक्सेसफुली हो जाएगा। तो देख सकते हैं सक्सेस हो गया। तो इसी तरह से वर्क करना होगा। तो मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पर मैंने 19/19 व्यू ऑपरेशन देख लिया है। तो आप देख सकते हैं मेरा क्लिक अभी भी पेंडिंग है एक। तो आप गो पर फिर क्लिक करिएगा। तो आप देख सकते हैं मेरा व्यू इम्प्रेशन अभी बाकी है मुझे। तो ई पर क्लिक करना होगा। उसके बाद एक ऐड आ जाएगा। तो आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर। उसके बाद इसको पर इंस्टॉलिंग करना होगा। तो देख सकते हैं इंस्टॉल पर मैंने क्लिक कर दिया है। तो आपका ये प्ले स्टोर में खुल जाएगा ये। और आपका व्यू जो क्लिक था वो आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। तो अभी थोड़ा सा वक्त ले रहा है ये। तो आप देख सकते हैं इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। तो आप इसको पर इंस्टॉलिंग के बटन पर दबा दीजिएगा। उसके बाद आपका बैक कर दीजिएगा और उसके बाद फिर आप बैक पीछे चला जाइएगा। तो आप इसको कट कर दीजिएगा ऐड को। तो देख सकते हैं सक्सेस मेरा हो गया। तो आप मेरे वॉलेट को भी देख सकते हैं कितना मुझे। तो देख सकते हैं एक 1 बाय 1 क्लिक हो गया और टिक मार्क हो गया है। तो ये दोनों मेरा टास्क सक्सेसफुली हो गया है। तो मेरे वॉलेट में देख सकते हैं कितना रुपया मुझे मिला है। तो ये लोड ले रहा है। उसके बाद इसको ऐड को क्लिक कर देना है, कट कर देना है। तो देख सकते हैं 2 रुपया 2 पैसा मुझे मिल गया है। तो इसी तरह से वर्क करना होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करेगा और बेल आइकन को भी दबाएगा लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। थैंक यू फ्रेंड।